अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे अक्सर दोस्त हमारे पास आते हैं और इस चीज़ का हमसे शिकवा करते हैं कि जब हम बाइक ठंडी स्टार्ट करते हैं तो मोटरसाइकिल हमारी जो बाइक है सुबह के वक्त इंजन से कुछ अजीब सी आवाज़ें आती हैं। यानी ठंडी हालत में जब 4-5 घंटे के बाद बाइक स्टार्ट करें या रात खड़ी हुई बाइक को सुबह स्टार्ट करते हैं तो उसमें से टाइमिंग चेन की सरसराहट की या ज़्यादा छनछनाहट की आवाज़ आती है। थोड़ी देर आती है, उसके बाद आवाज़ ठीक हो जाती है। तो उसमें 2-3 चीज़ों का अमल दखल होता है। हमने ये 2-3 चीज़ें चेक करनी होती हैं कि बाज़ औक़ात तो उसमें फ़ाल्ट होता है और बाज़ औक़ात जो है इंजन ऑयल पहुंचने के बाद ख़त्म हो जाती है तो फिर उसमें कोई फ़ाल्ट नहीं होता है। तो एक 22 मॉडल की बाइक हमारे पास है, होंडा की CD70 बाइक है ये। तो इसमें भी एक फ़ाल्ट है और वो यही फ़ाल्ट है कि जब बाइक ठंडी स्टार्ट करते हैं थोड़ी देर जो है वो आवाज़ आती है, लेकिन उसके बाद जब गर्म हो जाती है तो फिर उसके बाद भी आने लग जाती है, कभी कभार हट जाती है। तो ये बाइक मैं आपको स्टार्ट करके चेक करवा देता हूँ। बाइक स्टार्ट करके चेक करते हैं, फिर इसका हल क्या करना है ये मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए, तो ये बाइक है हमारे पास, मैग्नेट साइड हमने इसकी खोल ली है। तो इसमें से बाइक कैसी आवाज़ करती है, अभी ये बाइक ठंडी है, सुबह की खड़ी हुई है, तो अभी हमने इसको स्टार्ट करके चेक करना है। स्टार्ट करें भाई। ये देखें कितनी ख़तरनाक किस्म की आवाज़ आ रही है, जैसे इसमें टाइमिंग चेन इसकी ख़त्म हो गई है या इसके अंदर ऑयल ही नहीं है या ऑयल इसका चल ही नहीं रहा है, टाइमिंग चेन ख़त्म हो गई, इस तरह की आवाज़ आ रही है। लेकिन ये थोड़ी देर आती है, जब बाइक को थोड़ी देर स्टार्ट करके 2-3 रेसें देते हैं, थोड़ी देर में ये ठीक हो जाती है जब ऑयल जो है वो सर्कुलेट कर लेता है। थोड़ा सा टेढ़ी करके बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखें बाइक को हमने थोड़ा टेढ़ा करके इसको रेस दी है, तो अभी देखें 1 या 1.5 मिनट के अंदर अंदर इसकी आवाज़ सही हो गई है। लेकिन इसके बाद भी इसमें मसला ये आता है कि जब बाइक गर्म हो जाती है, चलती है, चलने के बाद गर्म हो जाती है तो फिर भी इसमें से आवाज़ आना शुरू हो जाती है और इसी किस्म की आती है। अब देखें इसमें 2-3 चीज़ें होती हैं कि आपकी बाइक का इंजन ऑयल जो है वो ठीक होना चाहिए, इंजन का लेवल कम ना हो। दूसरी चीज़ ये है कि इसकी टाइमिंग चेन, टेंशन रॉड वगैरह ठीक होना चाहिए। अब ये तीनों चीज़ें हमारी ठीक हैं। टैपट भी इसके चेक कर लें कि टैपट जो है वो आपकी मतलूबा जो इसकी लिमिट होती है उसके मुताबिक हो। अगर इन चीज़ें चेक करने के बाद भी बाइक में से आवाज़ आती है तो उसमें एक छोटा सा फॉल्ट ये हो सकता है कि हम इसके टेंशन रॉड को खोल लेंगे। नीचे जो 14 नंबर का ये नट लगा होता है यहाँ पे, इसको हम खोल लेंगे और इसमें जो ये होंडा की CD70 बाइक है इसके अंदर जो टेंशन रॉड का स्प्रिंग आता है ये बिल्कुल नरम आता है, बिल्कुल नरम। ये देखें ये बिल्कुल नरम आता है। तो जब ठंडी होती है बाइक तो ये काम नहीं कर रहा होता, तो काम ना करने की वजह से हमारी बाइक जो है ये आवाज़ करती है, यानी कि ये टेंशन रॉड को फुल टाइट नहीं रखता, जिसकी वजह से हमारी बाइक जो है वो आवाज़ करती रहती है। गर्म होने के बाद करने लग जाती है और ठंडी हालत में भी करती है। तो हमने क्या करना है कि हमने ये स्प्रिंग जो है निकाल देना है, या तो एक तरीका ये लगा लेंगे, इसको थोड़ा सा खींच के लगा दें, इस तरह थोड़ा सा खींच के टाइट करके लगा देंगे, लंबा हो जाएगा और ये सही काम करने लग जाएगा। बिल्कुल इसमें मसला नहीं आएगा ये चीज़ का, जो हमारी बाइक ठंडी हालत में कर रही है। अगर ये काम नहीं करना आपने तो आप स्प्रिंग नया लगा दें इसमें। तो स्प्रिंग हमारे पास यहाँ पे हमने क्राउन का एक पैकेट लिया है, क्राउन का एक स्प्रिंग का पैकेट ले लें और इसको जो है आप, इसमें पैकेट होता है तो ये आप स्प्रिंग जो है इसमें से कोई एक ले लें जो आपको अच्छा लगे, क्योंकि ये पैकेट पूरा होता है 10 का या 20 स्प्रिंग का। तो इसको हमने ले लेना है और ये देखें इसकी लंबाई जो है ना उसके बराबर ही होती है, लेकिन थोड़ा सा इसमें तार तो थोड़ी सी मोटी होती है, जिसकी वजह से हमारी बाइक जो है ना वो टेंशन रॉड की जो आवाज़ है ना वो ख़त्म हो जाती है जब हम ये वाला स्प्रिंग लगाते हैं। तो इसको क्या करना है कि एक दफ़ा हम लगा देते हैं, लेकिन एक चीज़ इसमें आपको बता दूँ कि जब ये ज़्यादा लूज़ स्प्रिंग होता है तो ये टाइमिंग चेन लूजिंग की आवाज़ करती है, और जब हम ज़्यादा सख्त स्प्रिंग लगा देते हैं फिर बाइक हमारी जो है टाइमिंग चेन जो है ये ज़्यादा टाइट की आवाज़ करती है, यानी शूकर की आवाज़ करती है, शू शू की आवाज़ करती है। तो इसको हमने देख लेना है लगा के, अगर ये सही काम कर रहा है तो ठीक है, अगर ज़्यादा आपको लगे टाइट है तो इसको 1 इंच नीचे से छोटा कर देना है, काट के यहाँ से इसको 1 इंच छोटा करके इतना पीस इसमें से उतार देना है, फिर बाकी का हिस्सा हमने लगा देना है। तो इंशाल्लाह ये वाली आवाज़ जो है ना आपकी बाइक से बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो हम लगा के चेक कर लेते हैं, लगा के स्टार्ट करके चेक कर लेते हैं थोड़ी देर। अगर आवाज़ हमारी ठीक रही तो ठीक है, अगर इसमें से शूकर की आवाज़ आएगी तो हमने ये स्प्रिंग जो है थोड़ा सा छोटा कर देना है, खोल के दोबारा थोड़ा सा छोटा कर लेना है और
एक चीज़ आप ये भी देख लें कि आप अपनी बाइक के टैपट वगैरह जो है वो एडजस्ट कर लें। तो ये 2-3 चीज़ें होती हैं जिन्हें हम स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। तो स्टार्ट करें भाई बाइक को। अभी ऑयल उसमें जाएगा, टेंशन रॉड में ऑयल जाएगा तो फिर हमारी ये आवाज़ साफ़ हो जाएगी। थोड़ी सी सरसराहट है अभी। अगर आपने कभी ये रॉड खोलना है तो ये वाला बोल्ट लगा होता है 10 नंबर का यहाँ पे CD70 में, ये वाला बोल्ट यहाँ पे लगा हुआ है। इस बोल्ट को खोल के यहाँ से ऑयल डाल के फिर इसको लगा दें ताकि जल्दी उसके अंदर जो है वो ऑयल चला जाए। अभी हम थोड़ा सा इसको टेढ़ा रखेंगे और इसकी आवाज़ जो है इसकी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगी, जो लूजिंग की आवाज़ आती है। बाइक की हमारी की आवाज़ यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे कोई शुकर वगैरह भी नहीं आ रही है। थोड़ी देर हमने इसको स्टार्ट रखना है 1-2 मिनट, ताकि टेंशन रॉड के अंदर ऑयल चला जाए, क्योंकि टेंशन रॉड का ऑयल जो है वो निकल के खाली हो जाता है और उसकी वजह से वो काम नहीं कर रहा होता बाज़ औक़ात। तो इस तरीके से आपने इसकी आवाज़ को कंट्रोल करने की कोशिश करनी है। अब यहाँ पे ये जो चीज़ मैंने आपको बताई है कि आप अगर इसको देखें, महसूस करें कि इसमें शुगर की आवाज़ आ रही है तो इसको काट के थोड़ा छोटा कर लें। तो अभी इसके अंदर ऑयल नहीं गया है, इसलिए मैंने इसको बंद किया है। एक दफ़ा थोड़ी देर बाद दोबारा फिर स्टार्ट करते हैं तो उतनी देर ऑयल इसमें चला जाएगा और इसको दोबारा फिर हम चेक कर लेंगे। उसके अलावा हमने इसके टैपट जो है वो चेक कर लेने। बाइक की साउंड में टैपट का अहम किरदार होता है। तो टैपट जो है वो हम इसके 0.010 की गेज से सेट कर सकते हैं या हम 0.08 की गेज से इसको सेट कर लेनी होती है। 0.08 नंबर की गेज से हम ज़्यादातर करते हैं, 0.10 की गेज से आपको करना चाहिए। ये देखें यहाँ पे 10 की गेज से कर लें या 8 की से कर लें, बिल्कुल ठीक आ जाते हैं, कोई मसला नहीं है। यहाँ पे ये इसमें थोड़ी सी लूजिंग है और नीचे वाला टैपट तकरीबन जो है वो पूरा है 0.08 नंबर की गेज से। तो हमने ये इसकी एडजस्टमेंट करनी है और ये जो गेज इसकी होती है फिलर गेज, ये बिल्कुल स्लाइड फिट होनी चाहिए। ये देखें यहाँ पे ये गेज हमारी बिल्कुल फिट हो गई है। तो टैपट सेटिंग का तरीका यही होता है कि आपकी बाइक का इंजन नॉर्मल टेम्परेचर पे हो और मैग्नेट को आपने टॉप पोजीशन पे लाना है। यहाँ से टी का निशान जो है ऊपर लाएं और इसके सामने करने के बाद फिर टैपट जो है ये डांसिंग पोजीशन में ना हो, साकत खड़े हुए हों। उसके बाद आप इसकी एडजस्टमेंट कर दें, इंशाल्लाह आपकी बाइक की साउंड जो है वो बेहतरीन हो जाती है, कोई इसमें परेशानी वाली बात नहीं रहती है। तो ये चीज़ हो गई। और ये जो मैंने आपको पहले चीज़ें बताई हैं, टाइमिंग चेन, टेंशन रॉड, स्प्रिंग और जो ये चीज़ें हैं, ये सारी की सारी बिल्कुल प्रॉपर काम करेंगी तो हमारी बाइक के इंजन की साउंड जो है वो सर्द हालत में या गर्म हालत में ख़राब नहीं होगी। तो इसके साथ जो है इंजन ऑयल भी हमने चेक कर लेना है कि इंजन ऑयल का लेवल ठीक होना चाहिए। देखिए इंजन में ऑयल पूरा हो, तब्दील होने वाला है तो उसको तब्दील भी करना चाहिए। और ऑयल को चेक करने का तरीका यही है कि आपकी बाइक नॉर्मल टेम्परेचर पे, यानी कि बाइक चल के आने के बाद कोई 10 मिनट या 5 मिनट उसको खड़ा कर दें। उसके बाद ऑयल का लेवल जो है यहाँ तक होना चाहिए, ये वाला हिस्सा जो ये फ्लैट हिस्सा है इसका यहाँ तक होना चाहिए। तो इसको बग़ैर चूड़ी लगाए हमने इसमें डालना है और बग़ैर चूड़ी लगाए इसको चेक करेंगे। ये देखें ऑयल तकरीबन यहाँ पे पूरा है, हमारा हल्का सा कम है तो कोई मसला नहीं है। कोई 1000 किलोमीटर चलने के बाद इतना कम हो भी जाए तो कोई मसला नहीं होता है। तो ऑयल इस तरह पूरा होना ज़रूरी है हमारे इंजन में, जो बाइक का इंजन है, क्योंकि ऑयल की वजह से जो है इंजन की लाइफ होती है। अगर ऑयल गंदा होगा या कम होगा तो इंजन की लाइफ जो है कम हो जाएगी, साउंड जो है इसकी ख़राब हो जाएगी। तो ये जो चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई हैं, इन्हें आप मद्देनज़र रखते हुए काम करेंगे बाइक का, इंशाल्लाह आपकी बाइक की साउंड जो है वो बिल्कुल बेहतरीन हो जाएगी। तो दोस्तों तकरीबन 4-5 मिनट हो गए हमने बाइक का जब स्प्रिंग चेंज किया, तो उसके बाद जो है टैपट हमने एडजस्ट कर लिया, ऑयल इसका लेवल चेक कर लिया। तो अब बाइक को स्टार्ट करके इसके बाद दोबारा से साउंड चेक कर लेते हैं, क्योंकि टेंशन रॉड में ऑयल जाने में कुछ वक्त लगता है। तो स्टार्ट करें बाइक को भाई। तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल जो है हमारी साउंड इंजन की बिल्कुल ठीक है, टाइमिंग चेन जो है वो आवाज़ नहीं कर रहा है। तो बाज़ औक़ात लाजमी नहीं है कि टाइमिंग चेन ख़राब हो, बाज़ औक़ात ये मसला भी इसमें आ सकता है। तो इस चीज़ को आपने जो है ना वो चेक करके तो मसला इसका हल कर लेना है, ताकि आपको परेशानी का सामना ना करना पड़े।
तो यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।